चिकन टिक्का बनाने के लिए हमने 250 ग्राम चिकन लिए है बोनलेस। इसमें अब हम मसाला मिला लेते हैं। कश्मीरी लाल मिर्च 1 टेबलस्पून, लाल मिर्च पाउडर 1 टीस्पून, शेजवान चटनी 1 टेबलस्पून, लहसुन अदरक पेस्ट 1 टेबलस्पून, चिली सॉस 1 टेबलस्पून, टिक्का मसाला 1 टेबलस्पून, दही 50 ग्राम, नमक 1 टीस्पून, 2 टेबलस्पून ऑयल। सारे मसाले हमने चिकन में डाल दिए हैं। अभी हम इसे मिक्स कर लेते हैं। देखिए इसे सारे मसाले हमने चिकन में मिक्स कर लिए हैं। इसे अब हम मैरिनेट होने के लिए 2 घंटा फ्रिज में रखते हैं। हरा शिमला मिर्च, लाल शिमला मिर्च, पीला शिमला मिर्च, प्याज और टमाटर हमने स्क्वायर शेप में काट लिए हैं। 2 घंटा हो चुका है मैरिनेट होकर। अब इसे हम सीख में लगा लेते हैं। ये देखिए हमने सीख में ऐसे सारे चिकन और कैप्सिकम लगाए हैं। सारे चिकन और कैप्सिकम ऐसे ही लगाना है। ये देखिए हमने सीख में सारे चिकन और कैप्सिकम लगा लिए हैं। अब इसे हम फ्राई पैन में फ्राई कर लेंगे। एक फ्राई पैन में हम तेल लगा लेते हैं सारी जगह। तेल गरम हो चुका है। अब हम इस पे सीख रखते हैं और इसे मीडियम आंच पे ही पकाना है। और ऊपर से तेल लगाना है। पैन में ज़्यादा तेल नहीं होना चाहिए। थोड़ा थोड़ा तेल चिकन पे लगा के रहना है।
देखिए ये सारे पक चुके हैं। मीडियम आंच से पकाने से अब ये तैयार हो चुका है, इसे हम निकाल लेते हैं।